हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल। घरेलू नहीं, इन अनोखे तरीकों से करें ठंड और फ्लू का इलाज। घर बैठे ही सर्दी हो जाएंगे छूमंतर। आइए जानते हैं वो क्या नुस्खे हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और जो बाजू में बेल आइकॉन है उस पर क्लिक कीजिए। इसके दौरान आप हमारी नई वीडियोस को मिस किए बिना देख सकते हैं। टेम्परेचर में हल्की गिरावट और ठंडी हवाएं इशारा है कि सर्दियां दस्तक दे चुकी है। यही सही समय है जब रजाई में बैठे हुए गर्मा गर्म चाय की प्याली बहुत सुकून देती है। लेकिन मौसम की यही करवाट साथ लेकर आती है सर्दी और खांसी जैसी बीमारियां। इन बीमारियों से लगातार नाक बहना, गले का जाम होना और सिर दर्द हर किसी को परेशान कर देता है। सर्दी खांसी से बचने का कारगर इलाज है दवा के साथ साथ घर के प्राकृतिक नुस्खे, जिनकी मदद से बहुत जल्दी खांसी और ज़िद्दी ज़ुकाम से छुटकारा पाया जा सकता है। बढ़ा दे प्रोटीन की। हमारे डाइट पर ही बहुत सी चीज़ें निर्भर करती है, इसीलिए मौसम के बदलाव से आपकी सेहत नरम होने लगे तो प्रोटीन की मात्रा को डाइट में बढ़ा दे, क्योंकि प्रोटीन वाली फुल डाइट से मिलने वाले न्यूट्रिएंट्स सर्दी खांसी के रोगाणु को दूर करते हैं। इसी के साथ विटामिन सी वाले फल और टमाटर इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाते हैं। मसाज से पाए राहत। इन ठंडी ठंडी हवाओं में हल्की सी प्यार भरी मसाज भी हमें सर्दी से बचाती है, क्योंकि मसाज से रिलैक्स मिलने के साथ ही हमारा इम्यून सिस्टम बूस्ट होता है, जिससे सर्दी और खांसी में राहत मिलती है। लेकिन हाँ, मसाज सिर्फ आपको शुरुआती स्टेज पर राहत दे सकता है, लेकिन अगर आपकी कंडीशन और बिगड़ गई तो मसाज के साथ डॉक्टरी सलाह भी ज़रूरी है। गीले जुराब। जी हाँ, आपने सही सुना है। सर्दी होने पर अगर आप गीले जुराब पहने तो बहुत असरकारक होता है। गीले मोजे पहनकर सोना इम्यूनिटी एनहांसिंग हाइड्रोथेरेपी की तरह काम करता है। इसके लिए आपको बस मोजों को ठंडे पानी में भिगोना है। इसे पहनने के बाद इन पर ही वुलन मोजे पहनना ना भूलें। सुबह उठने पर आपको सर्दी में राहत का एहसास होगा। खाइए कच्चा प्याज। कच्चा प्याज सर्दी और खांसी से लड़ने में बहुत ही फायदेमंद होता है, क्योंकि प्याज में एंटी माइक्रोबायल के साथ साथ सल्फर भी होता है, जो हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत अच्छा है। इसीलिए कुछ प्याज को काट कर पानी में भिगो दें और करीबन 8 घंटे के बाद यह पानी पिए। ग्रीन, ब्लैक और सफ़ेद चाय। गले के दर्द और कफ से राहत पाने के लिए एक कप गर्मा गर्म चाय का प्याला बहुत राहत देता है। इसीलिए ज़्यादा लोग सर्दी मौसम में अदरक वाली चाय ज़्यादा पीते हैं। लेकिन अगर आप सच में इस गले की समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो ग्रीन, ब्लैक और सफ़ेद चाय से बेहतर कुछ नहीं है, क्योंकि इन सभी तरह की चीज़ों में पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स मिलते हैं, जिससे शरीर से सर्दी वाले बैक्टीरिया निकल जाते हैं। तो दोस्तों, आशा करती हूँ हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो, तो इसे लाइक करके शेयर ज़रूर करिए और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।